अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अतवा है और मुझे सीएम पंजाब क्लाइमेट लीडरशिप डेवलपमेंट इंटर्नशिप प्रोग्राम फेज़ 2 का हिस्सा बनने का एजाज़ हासिल हुआ। इस इंटर्नशिप के दौरान मैंने मुख्तलिफ फील्ड विजिट्स, स्कूल लगाई सेशंस और माहौलियाती सरगर्मियों में हिस्सा लिया, जहां मुझे माहौलियात के मसाइल को अमली तौर पर समझने का मौका मिला। इन तजर्बात की बुनियाद पर मैंने अपने कैप्स्टोन प्रोजेक्ट के तौर पर इन्वायरमेंट अवेयरनेस पोर्टल तैयार किया, जिसका मकसद लोगों में क्लाइमेट चेंज, प्लास्टिक पोल्यूशन और वेस्ट मैनेजमेंट के बारे में आगाही पैदा करना है। आए हम सब मिलकर एक साफ सुथरा, सरसब्ज़ और प्लास्टिक से पाक पाकिस्तान की तमीर में अपना किरदार अदा करें।